today we're gonna unbox clay set. So molding clay set, by the way. So before starting, my sister has come to this video after a long time ago. Yeah. Pink. Yeah, we have more colors. So before starting with our video, give this video a thumbs up and Yashi subscribe to my channel. yes and on the bell icon. So yeah, अब भाई मेरी छोटी सी sister ने कहा है, so please subscribe. So yeah, let's get started, Sanvi. Yeah. Okay. So let's do our camera down so everyone can see. So yeah, this is our set. So friends, इसमें ना यहाँ पे हम लोग को I think yeah 12 clays मिले हैं, 4 molds मिले हैं, 4 molds मिले, 1 cutter मिला है and 1 roller मिला है. So अभी हम लोग इसे unbox करेंगे. Okay, let's use the scissor also. After long time ago, I think Sandy we are making a unboxing video ना with you. Sandy तो बहुत दिनों के बाद आई है in her channel. एक दो शॉपिंग कर रही हूँ. yes, ये shopping की याशी की. So yeah, see guys, मैंने क्या कर दिया है. And finally, wow. Actually इससे होल्डिंग भी कर सकते हैं. वेट सांवी, वेट सब लोग हम लोग दिखाएंगे, उसके बाद उधर अंदर. ओके, देन you can take out anything whatever you want. Okay, you can see the garbages, friends. बहुत सारी garbage निकल रही है. My best part is about clay. So या भी हम लोग सब कुछ निकालते हैं. सांवी सब कुछ निकाल लो. अब हम लोग clays निकालेंगे. The help of this scissor. देखिए फ्रेंड्स, अकेले इट्स लुक लाइक क्रेयॉन्स ना सानवी, इट्स लुक लाइक क्रेयॉन्स. इसको ओपन करेंगे. या हम लोग इसको ओपन करेंगे. स्कैनर कार्ड बनाएंगे. स्कैनर या फेस और मन पे खाओ. बहुत ज़्यादा मेसअप हो गई है. बहुत ज़्यादा शॉपिंग. आफ्टर द शूटिंग वी विल क्लीन एवरीथिंग. वेट हम लोग इसको सारी नहीं खोलेंगे. तो फ्रेंड्स हम लोग, मैं आपको दिखाती हूँ. फ्रेंड्स हम लोग ने खोल लिया है. सो इसमें वाइट, पिंक, रेड, ऑरेंज, येलो, लाइट ग्रीन, डार्क ग्रीन, स्काई ब्लू, डार्क ब्लू, पर्पल, वॉयलेट, ब्राउन एंड ब्लैक है. तभी हम लोग इसको खोलेंगे. तो फर्स्ट वी विल यूज दिस पिंक वन. बहुत ही प्यारा लग रहा है. वाओ, सो क्यूट. लेट्स मेक. मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पे क्या क्या हमें मिला है. सो फ्रेंड्स हम लोग दिखाते हैं हमें क्या मिला है. तो हमें मिला है ये, वेट सांवी, वी हैव सम 4 कटर्स. सो ये फिश का है, देन ये बर्ड का है, देन ये कैट का है एंड देन ये डॉग का है. देन हमें मिला है एक रोलर एंड 1 कटर एंड दिस इज द गार्बेज. तो फर्स्ट वी विल मेक समथिंग विद इट. डॉग. Yeah, we will make dog. So let me back the camera and let me show you guys. So yeah, you sound excited. Dog. So yeah, हम लोग बनाएंगे भी dog with the help of. So मैंने भी इसको ऐसे कर लिया है with the help of this roller. My God, ये तो इसमें stick हो गया. What is gonna be happen for? So याशी, अब हम लोग लेंगे dog का shape. So we will use dogs. Shape इसे और बड़ा करना है. आई थिंक ये सानवी के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग गेम है ना सानवी. सो या दिस इज द डॉग एंड लेट्स पुट ऑन इट इज 1 2 3 गो. लुक, वेट, आपको फ्रेंड्स दिख रहा होगा नीचे से, जब कैमरा जो नीचे है आप लेंगे. लुक फ्रेंड्स, वी हैव अ डॉगी, अ पिंक डॉगी. इसके अंदर लगा दो. इसके अंदर नहीं, इसे निकाल के लगाएंगे ना. सो फ्रेंड्स देखिए कितना क्यूट है याशी. वाओ वाओ वाओ. सो अब एक मॉडल याशी बनाएगी. सो याशी आप कौन सा कलर लोगी? पर्पल. ओके, याशी विल टेक पर्पल कलर. दे ईच अदर स्टिकिंग है. ओके,
Let's see what Yashi will make with it. Like this. गाइस मैंने ऐसे कैमरा करके रखा है तो आप इससे देख सकते हो सानवी क्या कर रही है. What are you doing सानवी? I like this. So आप कौन सा कैरेक्टर बनाओगी? दीदी विल हेल्प यू. ओके आप कौन सा कैरेक्टर बनाओगी इनमें से बताओ. ये वाला बनाओगी कौन सा बनाओगी इनमें से? बर्ड. ओके सो याशी बनाएगी पर्पल बर्ड. सो याशी मैं आपकी हेल्प करूँ? हाँ. ओके मैं और मतलब याशी बनाएगी बस थोड़ी बहुत हेल्प मैं भी करूँगी. सो याशी मैं सर्कल करूँगी फिर आप ऐसे रोल करना. लड्डू. ओके अब यहाँ पे से रोल करो. ये हमारा लड्डू बनेगा. लड्डू नो बर्ड बनेगी. ओके वेट. जोर लगा के हाइशा. बन गया बन गया बन गया. रुको याशी अब आप इस पे रखो. रुको रुको नहीं अभी नहीं. याशी विल डू इट नाइसली. वेट याशी वेट. टेबल पे स्टिक हो रहा है. ओके फाइनली. ओके रखो इस पे. याशी विल याशी चलो रखो. याशी कर रही है फ्रेंड्स मैंने कर रही हूँ. चलो ऐसे रखो. ये ग्रीन वाला रखो इसके ऊपर. ग्रीन वाला रखो. हाँ ऐसे रखो. अब इसे दबाओ ऐसे रखो. ऐसे. ओके फाइनली वेट. कितना अच्छा बर्ड कर. रुको रुको रुको. वी विल रिमूव दिस ना. सो फ्रेंड्स कुछ चीज़ें हैं जो सानवी नहीं कर पाएगी तो उसी के लिए मैं कर रही हूँ. नहीं तो फिर शी इज़ डूइंग मतलब उसने भी रोल किया उसी ने दबाया एंड एवरीथिंग किया. अब ये तो वो नहीं कर पाएगी तो मैं थोड़ा उसकी हेल्प कर रही हूँ. तुम कौन सा कैरेक्टर लोगी? मैंने डॉग बनाया पिंक कलर का. एक्चुअली याशी के लिए बनाया था. हमारी बर्ड इतनी अच्छे से शेप से नहीं आई है फ्रेंड्स. हमारी बर्ड नहीं आई अच्छे से शेप से. तो हम लोग बनाएंगे फिश. सो फ्रेंड्स ये मॉडलिंग जो मोल्डिंग क्ले है. सो फ्रेंड्स ये वाला जो सेट है ना ये बहुत इन्जॉयमेंट का है. मेरी सिस्टर्स को ये बहुत इन्जॉय कर रही है. राइट सानवी आप बहुत इन्जॉय कर रहे हो ना. और इससे बड़े भी इन्जॉय कर सकते हैं बट ये मेरे लिए तो नहीं है क्योंकि आई एम सो बिग अबाउट दिस टॉय. तो याशी बहुत ही इन्जॉय कर रही है. एवरी सप्लाइज आर वेरी क्यूट वेरी नाइस एंड नॉट वेरी एक्सपेंसिव. ये बहुत एक्सपेंसिव नहीं है टॉय. सो या और लुक ये क्रेयॉन्स की तरह लग रहे हैं. ये क्रेयॉन्स की तरह लग रहे हैं ना एकदम से. वाओ याशी ने ये सर्कल बनाया. हाउ क्यूट हाउ क्यूट. मैं ना बाद में आफ्टर वीडियो आई विल मेक समथिंग विद दिस ब्लू. मैं इन 3 कलर से कुछ बनाऊंगी फॉर माई रूम डेकोर. मैं अपने रूम में डेकोरेट करूंगी. लेट मी शो यू मैं कौन से कलर से बनाऊंगी. ये ना सब एक दूसरे में ना चिपके हुए हैं तो ये निकालना बहुत मुश्किल हो रहा है फ्रेंड्स. फाइनली तो मैं इन 3 कलर से कुछ बनाऊंगी आफ्टर द वीडियो. क्योंकि अभी तो याशी बना रही है तो आप याशी की क्रिएटिविटी देखो. मैं आपको दिखाती हूँ. ओके याशी चलो आप बना. मैं आपको उसकी क्रिएटिविटी दिखाती हूँ. याशी व्हाट आर यू डूइंग? लड्डू बना रही हो. ओके याशी अब रोलर लोगी आप. दिस इज योर रोलर. तो आप क्या करोगी? मैं बनाऊंगी बर्ड. You will make birds. So this is where is bird? वॉइस को वाओ याशी आपने तो कितना प्यारा सर्कल बनाया. कैन वी सी. अब आप इस पे क्या रखोगी? ये वाली बर्ड. ओके कीप इट. प्रेस इट याशी. वेरी गुड सानवी. यू आर डूइंग वेरी नाइस. वाओ फ्रेंड्स लुक सानवी हैज मेड. अब हम लोग इसको रिमूव करेंगे. ओके तो फ्रेंड्स ये हमारी बर्ड बन के रेडी हो गई. अब सानवी बनाएगी कैट पिंक कलर से. सो फ्रेंड्स हमारे वाले पैक में 12 clays, 4 molds and 2 tools मिले थे. 1 roller and 1 cutter. मैं बनाऊंगी. That's it for this video friends. So we hope you guys enjoy watching this video. याशी हम लोग को क्या क्या करना है? लाइक एंड सब्सक्राइब एंड करो. Go on कर देना. So like, subscribe and on the bell icon. So see you guys later with this creativity or any another video. Bye bye. Love you all. Bye.